पंजाब सरकार वालों ट्रक यूनियनां भंग करन दे ऐलान तो बाद मानसा दे ट्रक ऑपरेटरां ने यूनियन दे कामकाज नूं चला रही कमेटी दे खिलाफ ही धरना प्रदर्शन किया। ऑपरेटरां ने मंग की है कि दो प्रधानां दी खिच्चोतान कारण उन्हां दा करोड़ां रुपया बाकी पिया है जो प्रशासन ऑपरेटरां नूं अदा करे। ऑपरेटरां ने कहा कि दो प्रधानां वालों उन्हां दे पैसे दी निजी वरतों कीती जा रही है। उन्हां ने रकम देण लई प्रशासन नूं सहयोग करन दी अपील की। लाई बैठे जी साडी ट्रक यूनियन पेमेंट रुकी है कई साल की पहला रुकी हुई है तो कुछ होना सी कणक ढोई सी साडी अजे तक कोई पैसा नहीं मिला जाके सानू कोई बंदे जिहदे असीं पैसे देने आ वो सानू घरों घरी कटो कट्टे के घर साडे डिगे पे आ। ये लोकां नूं आपने दो साडे इहो जिहे प्रधान आ दोनों नूं प्रधानगी दे रौले च साडे सारे लोकां ने गल घोटी जांदे। वो कहंदा मैं प्रधान बन के पेमेंट वंडा मैं प्रधान बना दूजा कहंदा प्रधान बन के मैं वंडा साडे लोकां ने गल घोटी जांदे। धरना इस करके लाया जी जिहड़ी असीं कणक दी ढोआ ढवाई कीती हैगी वो सरकार सानू पैसे नहीं दे रही। साडी दुनिया के दो प्रधान कैंडीडेट बने फिरदे आ, एक पुरानी कमेटी है एक नवा प्रधान हैगा। नवे प्रधान ने जिहड़ी कणक दी साडी आटा दाल स्कीम वाले पैसे सीगे 32 लाख रुपया और नवे प्रधान नूं दे दिया गवर्नमेंट ने। जिहड़ी बाकी 6 करोड़ की पेमेंट रहिंदी है कणक दी ढवाई वो गवर्नमेंट किसी नूं नहीं दे रही। मानसा तो जगदीश बांसल की रिपोर्ट चैनल